सोचो हेटर्स, आपकी सबसे बड़े रोस्टर कैरी मिनाटी जी ने बीटीएस को रोस्ट किया, तो बीटीएस क्या चीज है। और फिर सोचो कि बीटीएस आर्मीज ने उनसे माफी भी मंगवा ली और वीडियो भी डिलीट करवा दी, और अब तो वो भी बोलते हैं कि क्या सॉन्ग होते हैं बीटीएस के। हाँ नहीं तो। अब जरा सोचिए, तब हमने आपके सबसे बड़े रोस्टर से माफी मंगवा ली, तो आप क्या चीज है। हाँ, क्या ख्याल है।